उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में पुलिस कस्टडी में उमेश पाल हत्याकांड के आरोपी अतीक अहमद और उसके भाई की 3 हमलावरों ने हत्या कर दी। पुलिस ने हमलावर सनी सिंह उर्फ पुराने, लवलेश तिवारी और अरुण मौर्य को गिरफ्तार कर लिया है। इस मामले में अब जैसे जैसे पुलिस और यूपी एसटीएफ जांच के लिए आगे बढ़ रही है, तो कई हैरान कर देने वाले खुलासे सामने आ रहे हैं। अतीक अहमद हत्या का कनेक्शन अब पश्चिमी उत्तर प्रदेश के खूंखार गैंग सुंदर भाटी से होना सामने आया है। आइए बताते हैं कि आखिर कौन है सुंदर भाटी और उसका अतीक और अशरफ की हत्या से क्या है कनेक्शन। दरअसल पश्चिमी उत्तर प्रदेश के गैंगस्टर सुंदर भाटी पर हत्या का प्रयास, रंगदारी, लूट और मारपीट के साथ ही 60 से ज्यादा मुकदमे दर्ज हैं। वर्तमान में वो सोनभद्र जेल में बंद है, लेकिन लगभग 1.5 साल पहले सुंदर हमीरपुर की जेल में बंद था और इसी हमीरपुर जेल में उसकी मुलाकात हुई थी अतीक अहमद की हत्या को अंजाम देने वाले एक शूटर सनी सिंह से। सनी सिंह लूट की वारदात को अंजाम देने के चलते हमीरपुर जेल में बंद था और इसी जेल में सनी की दबंगई को देखकर गैंगस्टर भाटी उसे अपने करीब लाया और सनी उसका चेला बन गया। वहीं आशंका जताई जा रही है कि अतीक और अशरफ की हत्या जिस विदेशी जिगाना पिस्टल से हुई है, वो सुंदर भाटी के नेटवर्क से ही सनी को मिली थी। यहाँ आपको ये जानकारी भी दे दें कि हमलावरों ने हत्या करने के लिए जिस जिगाना पिस्टल का इस्तेमाल किया, वो भारत में बैन है। इस पिस्टल में एक साथ 17 गोली लोड हो जाती है। तुर्की में बनने वाली जिगाना मेड पिस्टल 5 से 6 लाख रुपए में आती है। मगर सनी सिंह से बरामद जिगाना पिस्टल का भाटी गैंग से कोई कनेक्शन है? फिलहाल इस पर आधिकारिक तौर पर पुलिस कोई बयान नहीं दे रही, लेकिन अंदर खानी जांच जरूर चल रही है। और आखिर सनी सिंह और लवलेश तिवारी जैसे मामूली बैकग्राउंड के अपराधियों के पास तुर्की की लाखों की कीमत वाली पिस्टल कैसे पहुंची? कहीं इसके पीछे सुंदर भाटी तो नहीं? ये सवाल उठना